विपक्ष आमने सामने है, जबकि आरोप और प्रत्यारोप के बीच यूपी एसटीएफ और ईडी का ताबड़तोड़ एक्शन भी जारी। सरकार दावा कर रही है कि अवैध नशीली दवाओं के कारोबार के तार जिससे भी जुड़े हैं उन्हें किसी भी हाल में बख्शा नहीं जाएगा, जबकि यूपी की मुख्य विपक्षी पार्टी सरकार पर माफियाओं के साथ सांठगांठ का आरोप लगा रही है। वहीं जैसे जैसे मामले की जांच आगे बढ़ रही है, कफ सिरप के काले साम्राज्य से नेता नगरी का नाम भी जुड़ता जा रहा है। माफिया और बड़े बड़े रसूखदारों के नाम भी सामने आ रहे हैं, जिसे लेकर समाजवादी पार्टी और बीजेपी के बीच सियासी जंग छिड़ी हुई है। खुद अखिलेश और सीएम योगी के बीच सियासी तलवार खिंच गई और दोनों तरफ से बयानबाजियों का दौर चल रहा है। आज इसी मुद्दे पर डिबेट करेंगे, लेकिन उससे पहले एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं। 2000 करोड़ के कोडीन कफ सिरप तस्करी स्कैंडल ने उत्तर प्रदेश की राजनीति में भूचाल ला दिया। ये सिर्फ नशीली दवाओं का कारोबार नहीं था, बल्कि ऐसा ड्रग नेटवर्क था जो न सिर्फ उत्तर प्रदेश में पला बढ़ा, बल्कि युवाओं की पूरी नस्ल को खोखला कर रहा था। सोनभद्र के स्कैंडल का भांडाफोड़ उस वक्त हुआ जब यूपी पुलिस ने कोडीन कफ सिरप की एक बड़ी खेप पकड़ी। जांच में सामने आया कि मामला सिर्फ 425 करोड़ तक सीमित नहीं था, बल्कि कोडीन के किंगपिन ने 2000 करोड़ से ज्यादा का काला साम्राज्य खड़ा कर रखा था। इस मामले की जांच जैसे जैसे आगे बढ़ी, वैसे वैसे सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच की तकरार भी बढ़ती जा रही है। आरोपों के मुताबिक इस सिंडिकेट का किंगपिन शुभम जायसवाल माफियाओं और नेताओं से जुड़ा हुआ था। स्मगलिंग और मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपी और यूपी पुलिस के बर्खास्त सिपाही आलोक सिंह के साथ भी लिंक सामने आए हैं। साथ ही आलोक सिंह के साथ खुद अखिलेश यादव की तस्वीरें सार्वजनिक हो गईं। इसके अलावा सपा नेता रवि यादव के भाई का नाम भी जांच में सामने आया है। मुख्य आरोपी शुभम जायसवाल के पिता की फर्म के रजिस्ट्रेशन में रवि यादव के भाई का मोबाइल नंबर दर्ज था। साथ ही फर्म की जीएसटी डिटेल्स में भी वही नंबर मौजूद है। कफ सिरप कांड सामने आने के बाद समाजवादी पार्टी का रुख आक्रामक रहा। सपा नेताओं ने राज्य सरकार पर फर्म मालिक से सांठगांठ के आरोप लगाए, लेकिन जैसे ही इस कांड में माफिया और सपा नेताओं के कनेक्शन के लिंक उजागर हुए, योगी और अखिलेश के बीच सीधी सियासी भिड़ंत शुरू हो गई। 700 कंपनियां सोचिए आप, और हो सकता है इससे ज्यादा कंपनियां हों, और वैल्यूएशन वाले जो अधिकारी हैं वो भाग जा रहे हैं, वैल्यूएशन नहीं कर सकते। सुनने में आया कि जिन पत्रकार साथियों ने वो वीडियो वायरल किया है उनको भी ढूंढा जा रहा है। कोई घटना हो जाए बुलडोजर चल जाता है, बुलडोजर तैयार रहता है। इस बार पता लग रहा है कि मुख्यमंत्री जी का ये जो खिलौना बुलडोजर है, इसका ड्राइवर भाग गया है। लेकिन प्रारंभिक जांच में सामने आया है कि उससे जुड़े हुए जिन अभियुक्तों को एसटीएफ या यूपी पुलिस की कार्रवाई में पकड़ा गया है, उनके कुछ संबंध समाजवादी पार्टी से सामने आए हैं, और समाजवादी पार्टी जो अपने कार्य के अनुरूप जिसका जो बदनाम हो चुकी है और पहले से कुख्यात है, इस पूरे मामले में भी उसकी संलिप्तता आएगी। चूंकि एसआईटी, एक राज्य स्तर की एसआईटी इस पूरे मामले की निगरानी कर रही है। ये जरूर मैं कह सकता हूं कि जो सपा प्रमुख के द्वारा कहा जा रहा है, ये वही स्थिति है कि यही कसूर मैं बार बार करता रहा, धूल चेहरे पर थी और आईना साफ करता रहा। यानी फोटो इनकी है उन माफियाओं के साथ, तो स्वाभाविक रूप से अवैध लेन देन में भी संलिप्तता कहीं ना कहीं सामने आएगी। जांच आने दीजिए, दूध का दूध और पानी का पानी सबके सामने आएगा। उधर माफिया आलोक सिंह के साथ सपा प्रमुख अखिलेश यादव की तस्वीर सामने आने पर यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने भी अखिलेश यादव पर तीखा हमला बोला। आज मुझे एक फोटो प्राप्त हुई है जिसमें ये एक आलोक सिपाही है और एक ये डब्बू यादव है और ये श्री अखिलेश यादव है। बाकी सारे चेहरे आप पहचानते हैं। तो आलोक सिपाही बना सपाही, ये तो स्पष्ट चित्र दिखाई दे रहा है। तो समाजवादी पार्टी को इस पर जवाब देना चाहिए। समाजवादी पार्टी स्वयं सभी प्रकार के माफियाओं के संग खड़ी रहती है।
माफियाओं से रिश्ता टूट जाएगा तो सपा खत्म हो जाएगी। और इसलिए समाजवादी पार्टी इस प्रकार के जो आरोप लगाने का काम कर रही है, उसके आरोप में दम नहीं, वो स्वयं फंसती हुई नजर आ रही है। इसकी जांच चल रही है। डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने सीधा समाजवादी पार्टी पर माफियाओं को संरक्षण देने का आरोप लगाया। इसके जवाब में अखिलेश यादव ने सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए पलटवार किया। नशाखोरी की जांच के लिए सिर्फ टास्क फोर्स यानी एसटीएफ के साथ साथ जीटीएफ भी बनाई है। सरकार ने साफ कर दिया है कि कोडीन कफ सिरप मामले में जीरो टॉलरेंस नीति के तहत एसटीएफ और ईडी को पूरी छूट दी गई है। ऐसे में जांच आगे बढ़ी तो सैकड़ों करोड़ रुपए का मनी ट्रेल सामने आया। दर्जनों फर्जी फर्म्स पर कार्रवाई हुई, ताबड़तोड़ गिरफ्तारियां हुई। हालांकि इस पूरे कांड का मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल दुबई फरार होने में कामयाब रहा, जहां वो सारी कार्रवाई से बेफिक्र ऐशो आराम की जिंदगी जी रहा है। समाजवादी पार्टी को लोग गुंडों की सरकार, जितने माफिया थे सारे माफिया को शरण देने वाली समाजवादी पार्टी, तो उस काम में वो सब माहिर है। तो मुख्यमंत्री जी ने जो कहा है वो सही कहा है कि समाजवादी पार्टी के बहुत लोग इसमें इन्वॉल्व हैं। तो ये सियासी बयानबाजी आप सुन रहे थे, लेकिन इस वक्त इसी मुद्दे पर अखिलेश यादव बोल रहे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने बुलाई है, देखिए सुनिए क्या कह रहे हैं। एयर पॉल्यूशन है, लैंड पॉल्यूशन है, आपकी रिवर पॉल्यूटेड है, साउंड पॉल्यूशन है। साउंड पॉल्यूशन नहीं दिखाई देता आपको? तो एक्यूआई को लेकर भी है, बड़े सवाल हैं। फिर आप कहोगे कि आपके एक सांसद ने कुछ कह दिया है, तो आपके टेक्नोलॉजी को क्यों बदला आपने? इलेक्ट्रिक वो क्या बोलते हैं जिसमें लाश जलाते हैं, इलेक्ट्रिक होता है नहीं, इलेक्ट्रिक क्या, हाँ विद्युत है, इलेक्ट्रिक जो भी बोलते हैं उसको। तो क्यों लाए आप? कुछ कारण रहे होंगे ना। तो इसलिए पर्यावरण पे हम लोग कभी बहुत लंबी बात कर लेंगे। इश्यूज बहुत हैं पर्यावरण के, और ये पर्यावरण को लेकर के बिल्कुल चिंतित नहीं है। जो पॉलिटिकल पार्टी चिंतित नहीं है वो अगली पीढ़ी को क्या दे रही है? हम तो वो पॉलिटिकल पार्टी है जिन्होंने ग्रीन मैनिफेस्टो अपना बनाया था, और पर्यावरण को लेकर के आज भी लखनऊ से लेकर के पूरे प्रदेश में जो महत्वपूर्ण काम किए आज भी दिखाई दे रहे हैं समाजवादी सरकार के। तो अखिलेश यादव का आप सुन रहे थे। अखिलेश यादव पर्यावरण पर इस वक्त बोल रहे थे, लेकिन अभी उत्तर प्रदेश में कफ सिरप का जो मुद्दा है वो गरमाया हुआ है। लगातार समाजवादी पार्टी और बीजेपी की तरफ से वार पलटवार चल रहा है। चाहे बीजेपी के मुख्यमंत्री हो, उप मुख्यमंत्री हो उत्तर प्रदेश में, सब समाजवादी पार्टी को घेर रहे हैं। दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी कह रही है, खुद अखिलेश यादव कह रहे हैं कि बुलडोजर कहां चला गया है, जो बुलडोजर बाकी जगहों पर चल रहा था वो इस मुद्दे पर क्यों नहीं चल रहा है। आज इसी पर बात करेंगे, क्योंकि ये मुद्दा ऐसा है जो मुझसे, आपसे, हर किसी से जुड़ा हुआ है जो उत्तर प्रदेश में रहता है या उत्तर प्रदेश के सिंडिकेट के जरिए देश भर में जहां जहां ये कफ सिरप जा रहा था वहां से ये जुड़ा हुआ है। क्योंकि चाहे देश का वो कोई भी हिस्सा हो, अगर ये कफ सिरप पहुंच रहा था तो लोग नकली दवाई पी रहे थे। आज इस पर बात करने के लिए हमारे साथ एसएन सिंह हैं, बीजेपी के प्रवक्ता। हमारे साथ अरविंद जैन हैं, फॉर्मर डीजीपी उत्तर प्रदेश के। रमनीश वत्स जी हमारे साथ राजनीतिक विश्लेषक हैं। जगदीश शर्मा कांग्रेस के नेता हैं। अखिलेश कटियार जी